नमस्कार दोस्तों, द आयुर्वेद चैनल में आपका स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं आप अपने घर में स्वस्थ और मस्त होंगे। आज हम आपको खांसी का एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताएंगे जिसका इस्तेमाल कर आप अपनी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। चाहे आपको सूखी खांसी हो या कफ वाली खांसी हो, अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत ही आराम मिलेगा। तो चलिए तो आपको बताते हैं कि इस काढ़े को हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हमें क्या चाहिए, गुड़ लेना है, काली मिर्च लेनी है, लौंग लेनी है, सेंधा नमक लेना है। सेंधा नमक ही लेना है, अगर आपके पास काला नमक है तो बहुत बढ़िया है, लेकिन सेंधा नमक का इस्तेमाल करना है, नॉर्मल साल्ट का इस्तेमाल नहीं करना है। और इलायची लेनी है, छोटी इलायची का इस्तेमाल करना है। तो हमें इस काढ़े को बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना है, एक गिलास पानी को उबालना है। अब आप देख रहे होंगे पानी धीरे धीरे उबलने लगा है। अब इसमें हम 10 ग्राम गुड़ डालेंगे। आपको ये ध्यान रखना है 250 ml पानी का ही इस्तेमाल करना है। 250 ml पानी में 10 ग्राम गुड़ लेना है। चार से 5 छोटी इलायची लें, उसको ऐसे करके घेरें, खोल के इनका मुंह। धीमी आंच पे ही इसको पकाना है, ये नहीं है भाई तेज आंच पे पकाएं। सेंधा नमक डाल दें। सेंधा नमक 5 ग्राम ही डालें। छह से 7 लौंग डालनी है। लौंग ये ध्यान रखें डोडी होनी चाहिए ऊपर, जब भी लौंग डालनी है। 6 से 7 लौंग का इस्तेमाल करें। अब आप देख रहे होंगे कि ये हमारा पकने लगा है धीरे धीरे काढ़ा। इसको इतनी देर उबालना है कि ये 250 ml पानी से सिर्फ ये कोई 150 ml पानी रह जाए। और इसमें काली मिर्च को कूट के डालें, ये नहीं है कि सबूत ही डाल दें। 10 से 15 काली मिर्च को कूट लें। डालने इससे क्या होगा कि काली मिर्च अच्छी तरह से घुल जाएगी। अब देखिए हमारी सारी चीज अच्छी तरह से मिक्स हो गई है और इससे बहुत ही अच्छी सुगंध आ रही है। अगर किसी को जुकाम है वो इसकी अच्छी तरह से भाप भी ले सकता है, जिसको उसको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। जो हमने गुड़ डाला था उसको ये ऐसे चेक कर लें कि वो घुल गया है कि नहीं। धीमी आंच पे ही पकाएं इसको, जितना धीमी आंच पे हल्का हल्का पकेगा उतना ही बढ़िया बनेगा ये। धीरे धीरे पक रहा है हमारा काढ़ा।
अब आप देख सकते हो जो हमने 250 ml पानी डाला था अब वो 100 ml के करीब 150 ml के करीब रह चुका है। इसको कम से कम 10 से 15 मिनट लगती हैं अच्छी तरह से उबालें, धीमी आंच पे उबालें। 10 से 15 मिनट में बिल्कुल तैयार हो जाएगा। देखिए अब हमारा ये काढ़ा बिल्कुल ही तैयार हो चुका है। जितनी क्वांटिटी हमने डाली थी उससे आधी हो चुकी है। 250 ml में से सिर्फ ये 150 ml पानी ही बचा है। अब इसको गैस को बंद कर दें। आप चाहें तो इसको ऐसे सीधा ग्लास में डाल के पी सकते हैं, या अगर आपको ये मटेरियल को इस्तेमाल नहीं करना है तो आप इसको छान के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हम चाहेंगे कि हम डायरेक्ट बिना छाने ही इसका इस्तेमाल करें। ये देखिए आप जितनी क्वांटिटी में हमने पानी लिया था उससे आधा ही रह गया है और ये हमारी काढ़ा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम आपको ये बताते हैं कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। अगर आपको कप कुछ ज़्यादा ही है तो आप इसको सुबह शाम इस्तेमाल करें। अगर आपको कम है तो आप इसको रात को सोते समय ही इस्तेमाल करें, क्योंकि ये बहुत ही गर्म होता है। अगर किसी बच्चे को है आप इसको किसी बच्चों को भी पिला सकते हैं, बड़े को बच्चों को सबको पिला सकते हैं। ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि आप इसका इस्तेमाल करेंगे और उस बच्चे की ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाएगी। या इस काढ़े का इस्तेमाल हम अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए भी कर सकते हैं। अगर हम इसका रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो कोई ऐसे नुकसान वाली कोई बात नहीं है। आप इसका इस्तेमाल रेगुलर तौर पर भी कर सकते हैं। आप 3 से 4 दिन में पाएंगे कि आपकी खांसी में बहुत आराम मिलेगा, आपको खांसी से बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। आप इसका इस्तेमाल करके देखिए। अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो आप हमें बताएं और हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, जिससे हमारा हौसला बढ़ता है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।